वेलकम बैक टू अवर चैनल गाइस। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही अच्छे किचन यूटिलिटी के आइटम्स, जिसमें इंक्लूडेड है रोटी मेकर। देखेंगे रिव्यू इसका और डेमो देखेंगे कि ये जो है ये सच में काम करता है या नहीं, और बहुत ही सुंदर इलेक्ट्रिक केटल जो आज के टाइम में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए गाइस, लेट्स जस्ट गेट स्टार्टेड। बेड साइड इलेक्ट्रिक केटल बहुत ज़्यादा अच्छा है गाइज। ये है फास्ट इलेक्ट्रिक एनर्जी सेविंग केटल जो कि 360 डिग्री रोटेशनल बेस के साथ आता है, कॉर्डलेस है और ये जो है ये स्पीड है बॉइलिंग में बहुत ही जल्दी 6 मिनट्स में ही कुछ भी चीज़ जो है ये बॉईल कर देता है। सेकेंड्स में जो है पानी गर्म कर देता है। ये 2 लीटर कैपेसिटी के साथ आता है, 1350 वॉट्स के साथ आता है, 220 इसका वोल्टेज है। ये बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी का है गाइज और इसके अंदर आपको टेम्परेचर कंट्रोलर मिल जाता है। 100% आपको बॉइलिंग वाटर इसके साथ मिल जाता है और बहुत ज़्यादा सेफ है आपके हेल्थ के लिए। ऑटोमेटिक शट ऑफ हो जाता है बॉइलिंग के समय में और बहुत ही ज़्यादा लाइक विदिन 2 to 3 सेकेंड्स आपको जो है बॉइलिंग वाटर मिल जाएगा। ये जो है बॉयल ड्राई प्रोटेक्शन के साथ आता है और ओवर हीट से जो है ये प्रोटेक्ट करता है। साथ ही 6 मंथ्स के आपको वारंटी के साथ ये जो प्रोडक्ट है ये मिल जाएगा। आप देख सकते हो कुछ ही सेकेंड्स में मेरा जो बॉइलिंग वाटर है ये जो है ये रेडी हो गया है। इस टाइम में, इस ड्यूरेशन के टाइम में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। हमारे हर एक के पास ये ऐसा होना ही चाहिए। नेक्स्ट प्रोडक्ट गाइज ये है रोटी मेकर, जो कि आपका किचन का काम बहुत ज़्यादा आसान बनाने वाला है। सबसे पहले गाइज ये आता है स्टेनलेस स्टील के आउटर कवर के साथ, जो कि इसको बहुत ज़्यादा स्टर्डी बना देता है। बहुत ही आसानी से जो है आपकी रोटी बेलनी हो चाहे बनानी हो इसमें हो जाती है। विदिन 1 मिनट के अंदर अंदर आपकी एक रोटी जो है ये पकाने के हो जाती है। अब आपको किचन के गैस के सामने जो है ये अपना टाइम वेस्ट कर नहीं सकते। आप जो है कहीं पे भी इसको लेके जा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये मोबाइल है, मैं कहीं पे भी आप इसको लेके जा सकते हो। लेस देन 1 मिनट में ये जो है आपकी रोटी ये देख सकते हो ये बेल के रेडी हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट फ्लफ़ी फुली रोटियाँ इसके साथ आपको मिल जाती है। ये जो है टॉप और बॉटम दोनों ही आपको जो है ये हीटिंग प्लेट्स के साथ मिल जाता है। डबल कोटेड है, नॉन स्टिक सरफेस आपको इसके साथ मिल जाता है गाइज। और मेरा तो किचन का काम इसने बहुत ज़्यादा आसान बना दिया। देख सकते हो आप कितने इजीली जो है ये रोटियां रेडी हो जा रही है। और यहाँ पे मैं इसको ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ जिससे कि और भी अच्छे से मेरी रोटियां जो है सॉफ्ट बन जाए और विद इन नो टाइम ये मेरी रोटी जो है ये रेडी हो गई है। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा आसान मेरा जो रोटी बनाने का काम है इसने कर दिया है। अब चकला बेलन की ज़रूरत ही नहीं है और बहुत ज़्यादा अच्छे से आपका गैस भी बच जाता है। बहुत ही स्टडी ये जो है रोटी मेकर आपको मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सॉफ्ट रोटियाँ इसमें बनके रेडी हो गई है। तो आई होप गाइस ये दोनों ही प्रोडक्ट आपको पसंद आए होंगे। इन्होंने तो मेरा किचन का काम बहुत ज़्यादा आसान कर दिया है एंड आई होप ये आपके भी किचन का काम बहुत ज़्यादा आसान कर देंगे। बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो और वहां से जो है अपने लिए परचेज कर सकते हो। बहुत ज़्यादा सस्ते रेट में आपको मिल जाएंगे। तब तक के लिए गाइस लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब और मैं मिलती हूँ आपको इस न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।